अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ शाफ़ात और आप देख रहे हो फ़ायद फार्मेसी यूट्यूब चैनल। नाज़रीन किराम, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज हम बात करेंगे खांसी के बारे में। खांसी बेसिकली दो किस्म के होते हैं, एक प्रोडक्टिव कफ होता है और दूसरा नॉन प्रोडक्टिव कफ। प्रोडक्टिव कफ को वेट कफ कहा जाता है क्योंकि इसमें खांसी के साथ फ्लेम और म्यूकस भी बाहर निकलता है, और नॉन प्रोडक्टिव कफ को ड्राई कफ कहा जाता है क्योंकि इसमें सिर्फ खुश्क खांसी होती है, इसमें कोई फ्लेम या म्यूकस खांसी के साथ बाहर नहीं निकलता। आज मेरे हाथ में दो इंतहाई अहम सिरप मौजूद थे, एक प्रोडक्टिव कफ में मुफीद है और दूसरा नॉन प्रोडक्टिव कफ में मुफीद है। ये सिरप जो आपको स्क्रीन में दिखाई दे रहा है, इस सिरप का नाम कुसुम सिरप है और ये नॉन प्रोडक्टिव कफ यानी ड्राई कफ में मुफीद है। इसका फार्मूला डेक्स्ट्रोमेथर्फिन है। और दूसरा सिरप पेरिटान एक्सपेक्टोरेंट इस सिरप का नाम है और इसका फार्मूला क्लोरफेनिरामिन मेलेट है और ये वेट कफ यानी प्रोडक्टिव कफ में मुफीद है। तो आइए नाजरीन, इन दोनों सिरप को एक दूसरे के साथ कंपेयर करते हैं और इनकी कंपोजिशन, इनकी मेडिकल यूजेस, इनकी बेनिफिट, डोजेस, कंट्राइंडिकेशन और दूसरे एस्पेक्ट इस वीडियो में जानने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले पेरिटान एक्सपेक्टोरेंट के बारे में बात करेंगे। नाम से जाहिर है ये एक एक्सपेक्टोरेंट है। एक्सपेक्टोरेंट वो दवाइयाँ होती है जो लंग्स में इंट्रैप म्यूकस को बाहर निकालने में मदद देती है, इसलिए ये प्रोडक्टिव कफ में इस्तेमाल की जा सकती है और ये लंग्स में इंट्रैप म्यूकस को खांसी के साथ मुकम्मल बाहर निकालते हैं और कफ की पेन से हमें निजात देती है। इसकी कंपोजिशन की बात की जाए तो फार्मास्यूटिकल कंपनीज़ ने इसके अंदर 4 चीज़ें डाली हैं: एमोनियम क्लोराइड, क्लोरफेनिरामिन मेलेट, ग्लाइसरीन, सोडियम एसिड साइट्रेट। एमोनियम क्लोराइड की बात की जाए, ये एक इलेक्ट्रोलाइट है जो एक्सपेक्टोरेंट का काम करता है। क्लोरफेनिरामिन मेलेट एक एंटीहिस्टामिनिक एजेंट है जो लंग्स में हिस्टामिन की एक्शन को न्यूट्रलाइज करता है और ब्रोंको डायलेशन काज करता है, क्योंकि हिस्टामिन की वजह से ब्रोंको कंस्ट्रिक्शन होती है और ये ब्रोंको डायलेशन काज करता है। ग्लाइसरीन ये एक सॉफ्टनिंग एजेंट है जो लंग्स में इंट्रैप म्यूकस को साफ करता है। सोडियम एसिड साइट्रेट ये एक एंटीकोगुलेंट है। ये चारों कंपोनेंट मिलके लंग्स में इंट्रैप म्यूकस को बाहर निकालने में मदद देती है। क्लिनिकल इंडिकेशन ऑफ पेरिटान एक्सपेक्टोरेंट, इसकी क्लिनिकल इंडिकेशन की बात की जाए तो ये प्रोडक्टिव कफ में दी जाती है, यानी स्पूटम के साथ खांसी हो तो ये इस्तेमाल की जा सकती है। साइड इफ़ेक्ट, अगर ओवर डोजिंग हो जाए तो मसल वीकनेस, सेडेशन, डिजीनेस और ब्लड विजन भी हो सकते हैं। डोजेज फॉर्म, मेरे हाथ में ये जो पेरिटान एक्सपेक्टोरेंट है ये 120 ml शुगर फ्री सिरप फॉर्म में अवेलेबल है। चूँकि ये शुगर फ्री है इस वजह से ये डायबिटीज़ पेशेंट में भी दी जा सकती है और ये सेफ मेडिकेशन है। डोजेस, इसकी डोजेस की बात की जाए तो दिन में 3 मरतबा ज़रूरत के मुताबिक इस्तेमाल की जा सकती है और ये ग्लेक्सोस्मिथक्लाइन यानी GSK फार्मास्यूटिकल कंपनी की प्रिपरेशन है। और दूसरा खांसी खुश्क खांसी है, इसे नॉन प्रोडक्टिव कफ कहा जाता है। इसमें एंटीटसिव इस्तेमाल होते हैं। एंटीटसिव वो सब्सटेंस होते हैं जो कफ सेंटर को सप्रेस करके खांसी को स्टॉप करते हैं। खुश्क खांसी बहुत ख़तरनाक होता है, इसमें रिस्पायरेटरी एरिया में बहुत ज़्यादा दर्द होता है। इस खांसी को ट्रीट करने के लिए कुसुम सिरप आप इस्तेमाल कर सकते हो। कुसुम सिरप की कंपोजिशन की बात की जाए तो इसमें फार्मास्यूटिकल कंपनीज़ ने 3 केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट रखी है जो साथ मिलकर कफ सेंटर को सप्रेस करके एंटीटसिव एक्टिविटी देते हैं। इसमें डेक्स्ट्रोमेथर्फिन हाइड्रोब्रोमाइड 10 मिलीग्राम, सूडोएफिड्रिन हाइड्रोक्लोराइड 30 मिलीग्राम, क्लोरफेनिरामिन मेलेट 2 मिलीग्राम मौजूद थे। ये तीनों केमिकल खुश्क खांसी को रोकने के लिए बहुत ज़्यादा मुफीद है। क्लिनिकल इंडिकेशन ऑफ कुसुम सिरप, इसकी क्लिनिकल इंडिकेशन में नॉन प्रोडक्टिव कफ शामिल है यानी खुश्क खांसी। अगर सिर्फ खुश्क खांसी हो, कोई म्यूकस या फ्लेम खांसी के साथ बाहर न आ रहे हो तो ये सिरप आप इजीली इस्तेमाल कर सकते हो, क्योंकि ये एक एंटीटसिव है और ये कफ सेंटर को सप्रेस करके कफ को स्टॉप करता है। डोजेज फॉर्म ऑफ कुसुम सिरप, मेरे हाथ में ये जो कुसुम सिरप है ये 120 ml सिरप के फॉर्म में अवेलेबल है। ज़रूरत के मुताबिक दिन में 3 मरतबा सुबह, दोपहर और शाम 2 चम्मच आप इस्तेमाल कर सकते हो।
اس کے علاوہ یہ مارٹن داؤ فارماسیوٹیکل کمپنی کی پریپریشن ہے۔ جی ہاں ناظرین، اگر آپ کو بھی خشک کھانسی ہو تو کسم سیرپ، اور اگر آپ کو نم کھانسی ہو تو پیریٹان ایکسپیکٹورنٹ آپ استعمال کر سکتے ہو۔ کوئی بھی میڈیسنس وداؤٹ پرسکرپشن کے استعمال نہ کرے۔ ہمارا مقصد صرف اویئرنیس پھیلانا ہے اور صرف میڈیسنس کے بارے میں انفارمیشن پرووائڈ کرنا ہے۔ یہ بتانا ہے کہ جب کبھی میڈیسنس کے ساتھ انٹریکشن ہو تو ایٹ لیسٹ ہمیں یہ پتہ ہو کہ اس کے اندر کیا ہے، کون سی کیمیکل ہے جن کی وجہ سے ہمیں سمپٹم سے ریلیف ملتی ہے، اور جب ہم یوز کرتے ہیں تو یہ جسم کے اندر جا کر کس طرح ایکشن شو کرتا ہے۔ اس کے علاوہ جب اوور ڈوزنگ ہو جائے، یعنی جب تھیراپیوٹک ڈوز سے زیادہ لیا جائے تو اس کے جسم کے اوپر کیا ایفیکٹ ہو سکتے ہیں۔ بعض دوائیوں کے لیے پرسکرپشن کی ضرورت نہیں ہوتی، انہیں OTC کہا جاتا ہے، یعنی اوور دی کاؤنٹر۔ صرف ان میڈیسنز کو آپ وداؤٹ پرسکرپشن میں استعمال کر سکتے ہو کیونکہ وہ سیف ہوتے ہیں۔ مثال کے طور پر پیراسٹامول ایک کامن استعمال ہونے والے میڈیسنز ہے جو آپ کو ہر فارمیسی اسٹور میں بآسانی ملے گا۔ جی ہاں ناظرین، یہ تھے کف سیرپ کے بارے میں انفارمیشن۔ امید کرتا ہوں کہ اس ویڈیو سے آپ کو کف سیرپ کے بارے میں ضرور انفارمیشن ہوا ہوگا۔ آپ کو جس میڈیسنز کے بارے میں انفارمیشن چاہیے کائنڈلی کمنٹ کیجئے تاکہ نیکسٹ اس میڈیسنز کے بارے میں ویڈیوز بنایا جائے، اور یہ ہمارے لیے بھی ٹاپک ڈھونڈنے میں آسانی ہوگی۔ ان کے علاوہ اور بھی بہت زیادہ کف سیرپ مارکیٹ میں موجود تھے، لیکن آپ وہ میڈیسنز استعمال کریں جو فزیشین آپ کے لیے پرسکرائب کرے، کیونکہ فزیشین آپ کے سمپٹمز اور فزیکل باڈی کنڈیشن کے مطابق آپ کے لیے دوائی لکھتا ہے، اور ہمیشہ صحیح وقت میں صحیح ڈوز استعمال کرے اور اوور ڈوزنگ سے محفوظ رہے تاکہ دوائی بھی صحیح اثر کرے اور آپ کی صحت بھی محفوظ رہے، کیونکہ صحت زندگی ہے اور زندگی صرف ایک بار ملتی ہے۔ اپنے اور اپنے فیملی کا خیال رکھیے۔ خدا حافظ۔ مزید فارمیسی سے ریلیٹڈ ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔ صحت کے متعلق مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور پریس کریں تاکہ نئی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو بر وقت مل سکے۔ میرے ہاتھ میں یہ جو ایکسپیکٹورنٹ ہے یہ پیریٹان ایکسپیکٹورنٹ ہے، اور کف کو ویٹ کف کہا جاتا ہے کیونکہ اس میں کھانے ناظرین